हेलो फ्रेंड, वेलकम टू मॉडर्न विलेज लाइफ। तो कड़ाके की ठंडी पड़ने लगी है और आपकी तरफ कैसी ठंडी पड़ रही है कमेंट करके बताइएगा। तो ठंडी में कढ़ी जो है बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। वैसे तो कढ़ी मट्ठा यानी बटर मिल्क या दही से बनाए जाते हैं जो खट्टा होता है और ठंडा भी होता है, लेकिन कढ़ी में जो पड़ने वाले मसाले होते हैं वो गर्म होते हैं, यानी तासीर गर्म होती है, जिसकी वजह से कढ़ी की तासीर भी जो है ना गर्म हो जाती है। विलेज में लोग ऐसा मानते हैं आपको सर्दी खांसी नज़ला जुकाम है तो आप गर्मा गर्म कढ़ी जो है 1 कप करके 3-4 बार पी ले तो आपकी खांसी सर्दी दूर हो जाएगी। तो ये नुस्खा हमने अपने ऊपर ही आजमाया और काफ़ी फ़ायदा पाया। तो सोचा क्यों ना जो मम्मी और आंटी जिस तरह की कढ़ी बनाते थे तो उसे आज तैयार किया जाए। तो उस कढ़ी में हमने सबसे पहले चना दाल लिया है 1.5 कप और मसूर दाल 1 कप। रात को ही भीगने के लिए डाल दिया था, 3-4 बार धो ले और भीगने के लिए डाल दे। सुबह का टाइम है, फिर से वापस धो लिया है और इन सबको पीसना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके पीसे, थोड़ा मोटा दरदरा ही पीसना है। निकाल लिया है और 2 टेबल स्पून जितना मिक्सी के जार में ही रहने दिया है और इसमें थोड़ा मसाला डाल करके, हरा मसाला डाल करके फिर से पीस लेंगे। और क्या करना है आपको आगे बताएंगे। चलिए चलते हैं दाल की तरफ। करीब 100 ग्राम प्याज को बारीक काट करके डाला है, हल्दी डाला है और लाल मिर्च पाउडर। और अब डालते हैं जीरा गोल मिर्च और 1 बड़ी इलायची को दरदरा कूट लिया है। जितना जीरा रहेगा उसका हाफ आप गोल मिर्च डालें। 3 से 4 पिंच हींग डालेंगे। जिस तरह से मसाले मैं बता रही हूँ उस तरह से आप फॉलो करेंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। नमक स्वाद अनुसार डाला है और अब कलौंजी 1 टीस्पून भर करके डाला है। साथ ही अब डालेंगे हरी मिर्च, आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। छोटे बच्चे हैं घर में तो कम डालें। और अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट है 1.5 टेबल स्पून डालेंगे और डाल करके इसे मिलाएंगे, लेकिन हरी धनिया डाल लेते हैं खूब सारा। चलिए डाल दिया है और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। चम्मच को साइड रखिए और हाथों से मिला लीजिए। मिक्स हो चुका है और इसे तुरंत ही फ्राई करना है। तेल गरम कर लिया है, मस्टर्ड ऑयल लिया है 1 कप। आप चाहे तो चम्मच की सहायता से भी इस तरह से उठा करके डाल सकते हैं या फिर हाथों से डाल सकते हैं। तो चलिए मैं हाथों से ही डाल रही हूँ। इस तरह के पकोड़े को जब आप कढ़ी के अंदर पकाएंगे 10 मिनट तक तो कढ़ी खुद सॉफ्ट हो जाएंगे। तो सोडा बाइकार्ब यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए डाल दिया है। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है और 2 से ढाई मिनट लगेंगे। ढाई मिनट से ऊपर हो चुके हैं। टर्न कर लेते हैं सभी को। दूसरी तरफ भी करीब 2 से ढाई मिनट लगेंगे और तैयार हो जाए तो निकाल लेना है। ये इतना स्वादिष्ट बनता है कि कढ़ी बनते समय यानी कढ़ी के अंदर पकोड़े डालते समय कितना बचता है वो देखते हैं क्योंकि ये पकोड़े ही बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। अभी से ही इसका कलर देखिए, बहुत ही यमी लग रहा है। चलिए दूसरा बैच डाल दिया है और दूसरे बैच को भी इसी तरह से पका करके निकाल लेते हैं, यानी तल करके निकाल लेते हैं। तैयार हो चला है, निकाल लेते हैं। नज़दीक से देखिए इसका कलर और देख करके ही आपको खाने का मन होगा। जी चलिए चलते हैं आगे का प्रोसेस में। तो मट्ठा लिया है 1.5 लीटर। हमें विलेज में ही बहुत अच्छा मट्ठा मिल जाता है, बहुत ही टेस्टी मट्ठा रहता है।
तो इसके अंदर डाल देंगे जो 2 टेबल स्पून दाल बचा के रखा था, उसमें हमने अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट थोड़ा डालकर पीस लिया था और उसे डाल देते हैं। अब चलिए थोड़ा मट्ठा मिक्स करके डाल देते हैं। ये डाल दिया और साथ में हल्दी डाला है। 2.5-3 मिनट तक इसे चलाइए। इस तरह से मिक्स कीजिए। मिक्स करना ज़रूरी है। विलेज में कढ़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। ये मैंने नोटिस किया है। शायद मट्ठा का टेस्टी होना। तो मिक्स हो चुका है। चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। तो एक कढ़ाई में 3 टेबल स्पून तेल डाला है और इसमें डालेंगे बघार, जिसमें मेथी है, पीली सरसों है, लाल मिर्च और कड़ी पत्ता डाल करके आप ढक दीजिए। अच्छी तरह से कड़क जाने दीजिए। करीब 1 से 1.5 मिनट हो चुके हैं। बघार अच्छी तरह से कड़क चुका है और हल्दी डाल देते हैं 1/4 टीस्पून। वैसे तो हल्दी हमने पतीली में भी डाला था, मट्ठे वाली पतीली में, लेकिन इसमें भी डाला है, थोड़ा कलर अच्छा आएगा। चलिए अब जो है पतीली में मट्ठा उसे पूरी तरह से डाल देते हैं। खिड़की की तरफ से धूप आ रही है, तो खिड़की में जो ग्रिल लगा हुआ है तो वो उसकी परछाई हमारे कढ़ी के ऊपर आ रही है। चलिए इसे उबालना है। उबाल आ चुका है और इसे 10 मिनट तक पकाना है। मैं हाई फ्लेम में ही पकाऊंगी। इसे पैशन से रख के पकाना होता है और इस तरह से बीच बीच में आप चलाते जाएं। क्वांटिटी ज़्यादा है इसलिए मैं हाई फ्लेम में पका रही हूँ। 1.5 लीटर मट्ठा था और बाद में जो पानी ऐड किया तो ये टोटल 2 लीटर हो चुका है। तो ठंडी के दिनों में हमारे यहाँ या फिर विलेज में भी मट्ठा ज़्यादा बनाए जाते हैं और खाए जाते हैं, जो बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो चलिए डाल देते हैं बचे हुए दाल वाले पकौड़ों को। यानी कि जिसने भी देखी तो उसे एक पीस चाहिए होता है, तो जो बचे हुए हैं उसे डाल देते हैं और इन पकौड़ों को डाल करके इन पकौड़ों को डाल करके 10 मिनट और पकाएंगे। करीब 6-7 मिनट हो चुका है। तो एक पैन में हमने 2 टेबल स्पून देसी घी लिया है, 1 टीस्पून जीरा डाला है और इसे कड़क जाने देते हैं। जब कड़क जाए अच्छी तरह से तो फ्लेम को बंद कर दिया है और 1 टेबल स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल करके मिक्स किया है और इस बघार को डाल देता है कढ़ी के ऊपर। और ऊपर डालने के बाद इसे 2.5 से 3 मिनट और पकाएंगे। अच्छी तरह से डाल दिया है, मिक्स कर देते हैं। अभी तक हमने नमक ऐड नहीं किया है। आपने नोटिस किया होगा नमक ऐड नहीं किया है कढ़ी में। तो चलिए 2.5 से 3 मिनट इसे पकने देते हैं। तो 3 मिनट हो चुके हैं और ये लास्ट स्टेज में नमक ऐड किया है और नमक ऐड करने के साथ ही फ्लेम को बंद कर दिया है। जब नमक ऐड करें तो अच्छी तरह से चारों तरफ करीब 1-1.5 मिनट आप मिला दें। पूरी तरह से तैयार है कढ़ी। इतना मज़ेदार होता है, आप जिसे एक बार खिलाएंगे वो दोबारा आपको ज़रूर बनाने के लिए कहेगा या खुद ज़रूर ट्राई करेगा। चलिए गर्मा गर्म इसे सर्व कर लेते हैं। और सर्व करने के बाद इसे गर्मा गर्म चावल के साथ में इंजॉय कीजिए। आपको ये कढ़ी की रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो कमेंट कीजिएगा, लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा और इस तरह की कढ़ी बनाकर इंजॉय कीजिए फैमिली के साथ।